તાજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો ગુજરાતી મિડ એપ અઠ્યાવીસ ઓગસ્ટના રોજ ગુજરાતના વડોદરામાં ભારે પૂર કારણે શેરીઓ અને ઘરો ડૂબી ગયા છે મારે ચોમાસાના વરસાદે સમગ્ર દક્ષિણ એશિયામાં વિનાશ વેર્યો છે સૂત્રોના જણાવ્યા પ્રમાણે ગુજરાતમાં પૂરના કારણે વીસ હજારથી વધુ લોકોનું સ્થળાંતર કરવામાં આવ્યું છે ભારતીય વાયુસેનાની સહાયથી રાજ્યભરમાં મોટી સંખ્યામાં વરસાદથી પ્રભાવિત વિસ્તારોમાં કુલ ત્રેવીસ હજાર આઠસો ને એકોતેર લોકોને ખસેડવામાં આવ્યા છે અને એક હજાર છસો ને છન્નું લોકોને બચાવી લેવામાં આવ્યા છે ભારે વરસાદને કારણે પંદર નદીઓ સરોવરો અને વિવિધ જળાશયો ઓવરફ્લો જળાશયો ઓવરફ્લો થવાને કારણે અહીંની પરિસ્થિતિ વધુ વણસી છે तू आई कर रहा है ना? अबे, भाई बरामद हो गया? ये हमने लग गया। जनजीवन तो पूरा व्यस्त व्यस्त हो गया पहली बात तो ये है और दूसरा नंबर कल सुबह नौ बजे से लेके अभी तक किसी के घर में यहाँ से आगे जाओगे ना आप डेढ़ किलोमीटर तक किसी के घर के बाहर ऐसा नहीं है कि वो आ, बाहर निकल सके ठीक है कि सबके घर में पानी है पहली बात तो ये कल सुबह ऐसी परिस्थिति थी, थी कि पहले जो निचान वाले विस्तार में था उसमें सब पानी था हमारे विस्तार में कोई पानी नहीं था कल चार बजे के बाद इतना एक साथ पानी आ गया सबके घर में पानी चला गया पता नहीं ड्रेनेज सिस्टम काम नहीं कर रहा है या कोई ऊपर से पानी ऐसे ही छोड़ दिया है क्योंकि ऐसे तो रेगुलर डेज थे छुट्टी खत्म हो गई थी सबको ऑफिस जाना होता है और मेरा फुल विलर मेरे को ऑफिस जाना कंपलसरी था इसलिए मैं अभी निकल गया यहाँ तक का पानी था देखो पहली दिक्कत तो ये खाने की दिक्कत हो रही है जो हमें बाहर से लाना पड़ रहा है इधर हमारा हमारे से पहले एक राजमोती विस्तार आता है यहाँ पे खाना देने आए थे लोग ये सुबह बच्चे लोग लाने आए थे लेकिन उनको किसी ने दे नहीं दिया ये खाली हाथ वापस चले गए मेरे घर में आठ महीने की बच्ची है एक और एक अस्थमा का पेशेंट है ऑक्सीजन पर मेरी माँ है अभी सुबह दो दिन से लाइट भी नहीं है उनकी जो टेबलेट्स है वगैरह है निबुलइजिंग है वो कुछ भी गया नहीं है दिक्कत वही है लाइट नहीं है मेन तो पानी का प्रॉब्लम है खाने का प्रॉब्लम है और यहाँ रोड तक तो हमें चल के आ आना पड़ता है अंदर कोई आता भी कमर तक पानी में कमर तक पानी है। में खाने की व्यवस्था बाहर से करनी पड़ रही है कोई अंदर आ नहीं रहा तो मेरे लिए सरकार से विनती है कुछ हमारे लिए कुछ कीजिए हमारे सबसे ज्यादा दिक्कत तो पानी कमर तक भर गया है और लाइट भी नहीं है तीन चार दिनों से और इधर कोई देखने वाला भी नहीं है कोई पूछने वाला नहीं है कोई आने जाने वाला नहीं है कुछ कोई, कोई कोई हमें कोई पूछने वाला ही नहीं है क्या प्रॉब्लम है क्या है पानी नहीं निकल रहा है देखो हमारे अभी रोड पर आए हैं कुछ लेने के लिए सामान तो रुकमर तक पानी में चल के आए छोटे छोटे बच्चे उनको भी रोड तक लाना पड़ता है पानी में चल के सब्सक्राइब करो गुजराती बेल आइकॉन पर क्लिक मेरे वो तमाम वीडियो ना डायरेक्ट नोटिफिकेशन